शेर और चूहा। एक समय की बात है, एक शेर था जो जंगल पर राज करता था। एक दिन खाने के बाद वो एक पेड़ के नीचे सो गया। एक छोटे से चूहे ने उसे देखा और सोचा कि इसके साथ खेलने में मजा आएगा। वो सोते हुए शेर के ऊपर नीचे दौड़ने लगा। वो उसकी पूंछ के ऊपर दौड़ा और पूंछ पर फिसलते हुए नीचे आया। शेर गुस्से में दहाड़ते हुए उठा। उसने अपने बड़े पंजों से चूहे को पकड़ लिया। चूहा बहुत छटपटाया पर भाग न सका। शेर ने उसे खाने के लिए अपने बड़े दांत निकाले। चूहा बहुत डर गया था। हे राजा, मैं बहुत डर गया हूँ, प्लीज मुझे मत खाइए। इस बार मुझे माफ कर दीजिए, प्लीज। मैं ये कभी नहीं भूलूंगा और शायद एक दिन मैं आपकी मदद कर सकूं। चूहे द्वारा मदद करने की बात सुनकर शेर हंसने लगा और उसने अपना पंजा खोला और उसे जाने दिया। शुक्रिया राजा, मैं आपका ये उपकार नहीं भूलूंगा। तुम भाग्यशाली हो मेरे दोस्त, मैंने अभी खाना खाया है। अब जाओ और फिर से कभी भी मेरे साथ पंगा मत लेना, वरना मैं तुम्हें भोजन बना लूंगा। कुछ दिनों बाद शेर जंगल में घूम रहा था। शिकारियों ने शेर को पकड़ने के लिए जाल बिछाया था। शिकारी पेड़ के पीछे छिप गए, इंतजार में कि शेर जाल के पास आ जाए। जैसे ही वो आया, शिकारियों ने रस्सी खींची और जाल में उसे पकड़ लिया। शेर ने जोर से दहाड़ने की कोशिश की और भागने की, पर शिकारियों ने जाल कस लिया था। वो गांव वापस चले गए, शेर को ले जाने के लिए गाड़ी लाने के लिए। शेर अभी तक जोर से दहाड़ रहा था। चूहे सहित सभी जानवरों ने उसकी दहाड़ सुनी। राजा मुश्किल में है, मुझे मदद करनी होगी। जल्द ही वो शेर के पास पहुंच गया। घबराइए मत राजा जी, मैं आपको मुक्त कराऊंगा। वो जाल के ऊपर चढ़ गया और अपने तेज दांतों से रस्सी को कुतरने लगा। आखिर में उसने शेर को जाल से छुड़ा लिया। शेर को पता चला कि एक छोटा सा चूहा भी बहुत मदद कर सकता है। धन्यवाद चूहे, मैं कभी भी तुम्हें तंग नहीं करूंगा। खुशी से मेरे जंगल में रहो, तुमने राजा की जान बचाई है, अब तुम इस जंगल के राजकुमार हो। राजकुमार। धन्यवाद राजा जी, आपसे जल्दी ही मिलते हैं। अरे तुम कहाँ जा रहे हो? क्या तुम मुझ पर खेलना नहीं चाहते और मेरे पूंछ से फिसलना? चूहा शेर की पीठ पर कूदने लगा और उसकी पूंछ से फिसलने लगा। कुछ देर बाद शिकारी शेर को ले जाने के लिए बड़ी गाड़ी लेकर आए। शेर और चूहे ने उन्हें देखा और वो उनकी तरफ भागने लगे। उन्हें देखकर शिकारी डर गए और वो गांव की तरफ वापस भाग गए। शेर और चूहा हमेशा के लिए दोस्त बन गए।